भागदौड़ भरी जिंदगी में शायद हम प्रेम को कहीं पीछे छोड़ आए हैं, या यूं कहें हम शायद उसके महत्व और मतलब को उतने गहनता से, गहराई से समझ नहीं पा रहे हैं, या फिर उसको एक्नॉलेज नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए मैं सबसे पहले डॉक्टर चीनू आपसे समझना चाहती हूं कि अगर हम मेडिकल साइंस में प्रेम की परिभाषा को समझे तो वो क्या है? एक पुरुष और महिला के बीच का प्रेम, या फिर एक इंसान व्यक्ति के बीच का प्रेम, कला के साथ प्रेम, विज्ञान के साथ प्रेम। हालांकि शाब्दिक अगर हम इसके परिभाषा की तरफ जाए, प्रेम के परिभाषा की तरफ, तो भले ही छोटी हो लेकिन शायद इसका जो रियल जो मीनिंग है वो काफी गहरा है। जी, इसके लिए ना एक थियरी है रॉबर्ट स्टर्नबर्ग की प्रेम के बारे में। अगर हम उसका सहारा लें तो बहुत आसान हो जाएगा इसे समझना। ये एक ट्रायंगुलर थियरी है। इसमें 3 चीजें बताई गई है। पहला इमोशनल इंटीमेसी, दूसरा पैशन और तीसरा कमिटमेंट। रॉबर्ट स्टर्नबर्ग कहते हैं कि किसी रिलेशनशिप में इन तीनों में से 1, 2 या तीनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है। जब तीनों का कॉम्बिनेशन होता है तो हम उसे रोमांटिक या कंज्यूमेट लव कहते हैं, जिसमें हम अपने पार्टनर के साथ दोस्त हैं, उनकी लाइक्स और डिसलाइक्स हमें पता है, हम उनके साथ सारी शेयरिंग करते हैं, हम उनके लिए केयर करते हैं। पैशन का भी इसमें कंपोनेंट है, जहां पर हम एक दूसरे के साथ फिजिकली अट्रैक्टेड हैं और कमिटेड हैं, मतलब हम इस रिलेशनशिप को लाइफ लॉन्ग कैरी ऑन करना चाहते हैं। अगर इसमें से कोई 2 कंपोनेंट लेते हैं, मान लीजिए केवल पैशन और कमिटमेंट लेते हैं पर इंटीमेसी नहीं है, तो इस रिलेशनशिप का लंबा चलना मुश्किल हो जाता है। इसी तरह से अगर हम केवल पैशन का कंपोनेंट लेते हैं तो ये वन नाइट स्टैंड या शॉर्ट टर्म की फिजिकल रिलेशनशिप होती है, पर इसमें इसका कोई फ्यूचर नहीं है। जैसे आपने कहा कि स्पोर्ट्स के लिए या आर्ट के लिए या किसी एक पर्टिकुलर चीज के लिए जब हमारे मन में कोई खास जगह होती है, उसको भी हम लव फॉर आर्ट कह सकते हैं, या लव फॉर स्पोर्ट्स कह सकते हैं, या लव फॉर अ पर्टिकुलर थिंग कह सकते हैं। उसमें 2 चीजें हैं, इंटीमेसी और पैशन। अगर हम किसी चीज की, किसी स्पोर्ट के लिए मान लो हम अट्रैक्ट होते हैं, जैसे अगर हमें क्रिकेट अच्छा लगता है, जब तक हम उसके साथ पैशन के साथ कमिटमेंट को नहीं मिला पाएंगे तब तक उसमें परफॉर्मेंस नहीं होगा। सो दिस थियरी आई थिंक डिफाइंस लव वेरी वेल।